छोटा सा फोन दिखा दो। छोटा सा फोन दिखाओ। हाँ बिल्कुल, ऐसा तो फज्जा हाथ में थोड़ा सा छोटा सा चाहिए, बिल्कुल छोटा सा। समरिया। अरे लो, बहुत ही बड़ा फोन लाऊं, बिल्कुल छोटे से। ये देखो फोन है। हाँ, रिमोट है। हैं? फोन है, रिमोट है। बिल्कुल फोन है मेरा, नए नए कलर के, नए नए डिजाइन के। देखो कितने प्यारे से फोन है, बिल्कुल उंगली से भी छोटा मिल जाएगा। ये देखो, एक उंगली से भी छोटा। यहाँ पे क्या हो रहा है भाई? यहाँ पे क्या हो रहा भाई? लो, और बताओ, और कुछ चाहिए? और कुछ नहीं, बस ये चाहिए। धन्यवाद। तू तो गया बेटे।